इस एक मुद्रा के नियमित अभ्यास से अस्थमा, ब्रोंकाइटिस व सांस की समस्याओं में तो राहत मिलती ही है, खर्राटे भी कम आते हैं। नमस्कार, दादी योगा चैनल में आपका स्वागत है। शरीर के चैनलों को सक्रिय करने में कई योग मुद्राएं सहायक हैं। इन मुद्राओं को उंगलियों की सहायता से बनाया जाता है और इससे शरीर में रक्त का प्रवाह बेहतर होता है और ये साथ ही श्वसन तंत्र की समस्याओं को भी दूर करती है। इन्हीं मुद्राओं में एक मुद्रा है आदि मुद्रा, जो सांस संबंधी सभी समस्याओं में राहत दिलाती है। इसके अभ्यास से फेफड़ों की सूजन कम होती है, फेफड़ों का इन्फेक्शन दूर होता है, ऊर्जा का स्तर बढ़ता है हमारे शरीर में, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा व जुकाम में राहत मिलती है, गले और सिर में रक्त के प्रवाह को बढ़ा करके तंत्रिका तंत्र को रिलैक्स करती है, जिससे हम ओवर थिंकिंग से बचते हैं, मन शांत रहता है, सांस संबंधी सभी समस्याओं में बहुत लाभप्रद है और खर्राटे भी कम आते हैं। तो अब देखिए इसका लाभ कितना है। और एक अभ्यास, बहुत सरल सा अभ्यास है, जिसको आपको 15 से 20 मिनट रोज करना है। अब इसको बताऊं कैसे करना है। इसको करने के लिए हम अपने अंगूठे को छोटी उंगली की जड़ में लगा देंगे, बिल्कुल यहाँ पर जहाँ पर ज्वाइंट है वहां पर अंगूठे को हम टिका देंगे और बाकी की चारों उंगलियों से इस अंगूठे को कवर कर लेंगे और इसके बाद मुट्ठी को हम अपने घुटनों पर टिका देंगे। बस ऐसे ही आपको 15 से 20 मिनट रोज अभ्यास करने पर देखिए अस्थमा, सर्दी, जुकाम, ये सब सर्दी में कितनी आम समस्या है, ब्रोंकाइटिस, बच्चे बड़े सभी इसको कितनी आसानी से बना सकते हैं। तो इन सब चीजों से अब जिन बहुत लोगों को खर्राटे भी आते हैं, तो इससे खर्राटे भी कम आएंगे। करने में सुगम है, बहुत देर भी नहीं करना है, आराम से 15-20 मिनट। लेकिन जब भी इसका अभ्यास करेंगे तो सीधे बैठ के करना है। आप चाहे पद्मासन में मेरी तरह बैठिए, चाहे सुखासन में बैठिए, ये आपके ऊपर है। और बैठने के बाद अगर इसके साथ ओम चांटिंग करते हैं, विश्वास मानिए कितना माइंड रिलैक्स और शांत होगा। तंत्रिका तंत्र मैंने बोला इससे रिलैक्स होता है। एक ही अभ्यास, दूसरा ओम चांटिंग, और आपके हर समस्या में ओम आपके लिए बहुत लाभप्रद है। मैं आपको 2-3 बार करके बताती हूँ। बस आपको ऐसे ही करना है, कुछ ज्यादा नहीं करना है। इतना आप 15 से 20 मिनट कर लेते हैं तो शरीर और मन दोनों के रोग दूर होंगे। आपके लंग्स, फेफड़ों संबंधी सभी समस्याएं आपकी धीरे धीरे दूर हो जाएंगी। तो मेरा ये एक छोटा सा अभ्यास, अगर आपको ये पसंद आए आपको, तो इसको शेयर तो खूब कीजिए। नहीं भी आपके मतलब का है तो शेयर करने में बुराई नहीं है, क्योंकि अस्थमा जैसी समस्याएं बहुत अधिक लोगों को है। क्योंकि आज देख रहे हैं वायु प्रदूषण की वजह से सांस संबंधी सभी रोग अधिकतर लोगों को है। तो एक छोटा सा तो अभ्यास है। क्या करना है मैं फिर से बता दूं, अंगूठे को छोटी उंगली की जड़ में टिका दें, आपको सबको दिखाई पड़ रहा है, और चारों उंगलियों से अंगूठों को ढक लें और बस इस मुट्ठी को आप अपने घुटने पर टिका लें। इतना सही करना है और आंखें बंद करके ओम चांटिंग करते हैं तो इसका और बेहतर लाभ मिलेगा। तो प्लीज शेयर खूब कीजिए और मेरे चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। अगर किसी और संबंधी समस्या के बारे में जानकारी चाहिए तो प्लीज मुझे इसमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं फिर से उसके बारे में बताने का कोशिश करूंगी। नमस्कार, धन्यवाद।